Hello बच्चों, the question says what is the logic behind the heavy breathing as we climb up a mountain? Okay, तो बच्चों इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में हम लोगों से पूछा जा रहा है कि जब हम लोग एक माउंटेन को क्लाइंब करते हैं तो हम लोग हैवी ब्रीदिंग जो करते हैं उसके बिहाइंड लॉजिक क्या है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, एम क्या है, राइट बच्चों। तो सबसे पहले हम लोग इस क्वेश्चन के लिए इस क्वेश्चन का की कंसेप्ट समझ लेते हैं, राइट। So the key concept for this question is that increased breathing rate increases oxygen supply। इसका क्या मतलब हुआ बच्चों कि जब आप बहुत ज्यादा अपनी ब्रीदिंग रेट को इंक्रीज करोगे, आप बहुत ज्यादा तेजी से सांस लोगे ना, तो उसकी वजह से क्या होगी कि जो हमारी बॉडी को ऑक्सीजन की सप्लाई होगी ना वो इंक्रीज हो जाएगी, राइट। सो इंक्रीज्ड ब्रीदिंग रेट विल इंक्रीज द ऑक्सीजन सप्लाई, राइट। देखिए अब हम लोग देखते हैं कि होता क्या है। सो व्हेन यू क्लाइंब अ माउंटेन, यानी कि जब आप हाई ऑल्टीट्यूड में जाते हो, एट हाई ऑल्टीट्यूड, यानी कि आप क्लाइंब कर रहे हो माउंटेन, आप बहुत ऊंचाई में जा रहे हो, एट हाई ऑल्टीट्यूड आपको ना कुछ कुछ सिम्टम्स फील होने लगते हैं, जैसे कि आपको नोजिया होने लगती है, आपको फटीग होने लगती है ना, आपको वॉमिटिंग होने लगती है। तो ऐसा क्यों होता है बच्चों, हमें वॉमिटिंग, फटीग, नोजिया क्यों फील होती है? बिकॉज ऑफ द लेस, या फिर आप कह सकते हो लो ऑक्सीजन डेंसिटी, लो ऑक्सीजन डेंसिटी एट हाई ऑल्टीट्यूड। यानी कि हाई ऑल्टीट्यूड वाले एरिया में ऑक्सीजन की क्या होती है बच्चों? ऑक्सीजन की लो डेंसिटी होती है एट हाई ऑल्टीट्यूड रीजन्स। जब आप क्लाइंब करते हो माउंटेन तो वहां पर आपको ऑक्सीजन की डेंसिटी कम मिलती है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी में हमें नोजिया, फटीग और वॉमिटिंग होने लगती है। तो बच्चों अब देखिए ये सारी चीजें हो रही हैं तो हमारी बॉडी में तो ये प्रॉब्लम्स हो रही है ना, हमें सिम्टम्स महसूस हो रहे हैं, तो हमारी बॉडी फिर क्या करने लगती है? हमारी बॉडी करने लगती है फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशंस, फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशंस, हमारी बॉडी करने लगती है फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशंस। और एक पर्टिकुलर फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन अगर मैं मेंशन करूं तो वो होता है इंक्रीज्ड ब्रीदिंग रेट, यानी ब्रीदिंग की जो रेट होती है वो इंक्रीज हो जाती है हमारी बॉडी में। हमारी बॉडी ये फिजियोलॉजिकल चेंज करती है, क्या करती है? इंक्रीज कर देती है ब्रीदिंग रेट को। तो बच्चों अब इंक्रीज ब्रीदिंग रेट होगी तो जैसे की कंसेप्ट मैंने बताया कि इससे क्या होगी, ऑक्सीजन की सप्लाई क्या होगी? इंक्रीज ऑक्सीजन सप्लाई, ऑक्सीजन की सप्लाई इंक्रीज हो जाएगी। और बच्चों यही तो हम लोग चाहते थे कि हमारे हाई ऑल्टीट्यूड एरिया में जहां पर लो ऑक्सीजन हो वहां पर भी हमारी बॉडी को ऑक्सीजन की सप्लाई एकदम अच्छे से मिले। और उस अच्छे से ऑक्सीजन सप्लाई मिलने के लिए हमारी बॉडी ने फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन करा, जो कि क्या थी? इंक्रीज होनी ब्रीदिंग रेट को, और हमारी ऑक्सीजन सप्लाई इंक्रीज हो गई, राइट बच्चों, है ना बच्चों। तो हमें समझ में आ गया कि लॉजिक क्या था बिहाइंड हैवी ब्रीदिंग। हैवी ब्रीदिंग मतलब इंक्रीज्ड ब्रीदिंग। तो लॉजिक वाज कि हम लोग ऑक्सीजन की सप्लाई को इंक्रीज कर देते हैं जब हम लोग ज्यादा तेजी से सांस लेते हैं, राइट बच्चों। आई होप यू अंडरस्टूड इट वेरी वेल बच्चों। बेस्ट ऑफ लक।